پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں ہم آپ کے ساتھ ہیں اور مجھے کہتے ہیں اسما توحید میرے ساتھ مہرین ہاشمی ہیں کیوریٹر ہیں اور ویژول آرٹسٹ ہیں اور بہت سارا کام کر رہے ہیں جس سے ابھی ہم ڈسکشن بھی کر رہے ہیں اچھا مہرین آپ سے بات کرتے ہوئے ایسا لگ رہا ہے جیسے ہم آپ کے آرٹ ورک کو دیکھ رہے ہیں تھینک یو سو مچ محسوس کر رہے ہیں میری زندگی کا مقصد یہ ہے کہ لوگ ویژولاز کر سکیں اور قریب آ سکیں اور مقصد یہی ہے جی تھینک یو سو مچ مہرین تھینک یو اچھا ہاں آپ کچھ ویژول آرٹسٹ کے بارے میں پوچھنا چاہیں گے آپ سے کہ یہ ویژول آرٹسٹ ہوتا کیا ہے کس طرح کا ہوتا ہے مطلب ہمارے بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ جن کو نہیں اندازہ ہوگا مطلب اس وقت آپ 55 پلس سٹیز میں نیٹ ورک پہ سنی جا رہی ہیں تو جو ایک مردان میں بیٹھا ہوا بندہ ہے یا پھر ایک خوشاب میں بیٹھی ہوئی خاتون ہے یا کوئٹا میں بیٹھی ہوئی لڑکی ہے اس کو کیسے پتا چلے گا کہ ویژول آرٹسٹ کیا ویژول آرٹسٹ کا ایک کوئی سرٹن ڈیفینیشن نہیں ہے نا کہ ایک چیز میں کہوں کہ ویژول تو ایک ویسے بھی ایک انسانی فطرت ہے کہ ہمیں خوبصورتی اچھی لگتی ہے نا ہم جب تیار ہوتے ہیں صبح اٹھتے ہیں اپنے گھر میں بھی ہم سیٹنگ کرتے ہیں چینج کرتے ہیں کبھی کچھ ہر چیز کو ایک انسانی فطرت ہے کہ سجایا جائے تو پھر اگر ہسٹری اٹھا کے دیکھی جائے شروع سے غار کے زمانے سے جب انسان جو ہے وہ اس دنیا میں جینا سیکھ رہا تھا یہ بہت بڑا پروف ہے قدرت کا کہ ڈرائنگس کرنی شروع کی ہمیں غاروں میں جو چیزیں نظر آتی ہیں تو جب سجانے کے بعد جو دوسری ایک فطرت ہے وہ ہے کہ ایکسپریس کیا جائے نا اپنا اظہار کیسے کیا جائے سو اس طرح سے ساری آرٹ فارمز جو ہے وہ جنریٹ ہوتی گئیں تو اس میں جو ہے ایک ویژول آرٹس ہیں بیسکلی ویژول آرٹس کے ہوتے ہیں کہ جو چیز ہمیں نظر آتی ہے نا جو ہم دیکھ سکتے ہیں اب اس میں پھر جب آپ امپریشنزم آیا پھر اس کے بعد ریئلزم آیا رومینٹسزم آیا پھر پاکستان کی آرٹ ہسٹری اپنی ڈفرینٹ ہے تو کرتے کرتے جیسے ہم ہر چیز میں انوالو ہو رہے ہیں اس طرح سے ویژول آرٹس میں بھی انوالو ہو رہے ہیں اب یہ ہے کہ اب ماڈرن آرٹ ہے میڈیا آرٹ ہے کنٹمپرری آرٹ ہے اوان گارڈ ہے ہر طرح کی چیزیں آپ کو دیکھنے کو ملتی ہیں اب صرف وہ جو ایک زمانہ تھا کہ لینڈسکیپس اور سینریز جسے ہم کہتے ہیں یا پھر پھول پتے وہ اس سے ہٹ کے اب جو ہے وہ آرٹ ایک میسج دے رہا ہے ایک امپیکٹ دنیا کو جنریٹ کر رہا ہے کہ اگر مجھے کوئی چیز ایک سوشلی یا سیاسی طور پہ مجھے ایک چیز کا ایک پروٹیسٹ بھی اگر کرنا ہے یا لوگوں کو بتانی ہے ایک اویئرنیس کریٹ کرنی ہے تو میں آرٹ میں جو ہے وہ شو کر سکتی ہوں تو اب تو خیر اس کی کوئی جیسے آرٹ کی کوئی لمٹ نہیں ہوتی ہے انسانی فطرت بھی ہے اور یا قدرت کا آئی تھنک قانون بھی ایک طرح سے سو بہت سارے جانرز ہیں کہ ضروری نہیں ہے کہ میرا یہ بلیف ہے کہ آپ جو ہے وہ ایز اے پروفیشنل آرٹسٹ بنے ایک جس طرح سے اگر آپ صرف گھر میں اگر آپ ڈرا کریں پینٹ کریں تو اس سے بھی آپ کو بہت سکون ملتا ہے تھیریوپیوٹک ہوتا ہے ایز اے ہابی بھی آپ کر سکتے ہیں جس طرح سے ہم بہت ساری چیزوں کو سجاتے ہیں میوزک ہے سنگنگ ہے رائٹنگ ہے فلمز ہیں بہت سارے جانرز ہیں ہماری زندگی کا حصہ ہے آرٹ ہم اس کے بغیر انسانی طور پہ ہم رہ نہیں سکتے مگر صرف یہ چیز ایک ہے کہ ہم لوگ اس کو جو ہے وہ رجسٹر نہیں کرتے ہم اس کو نوٹ ڈاؤن نہیں کرتے کہ جو ہے اس کے بغیر ہم ایک کمرے میں داخل نہیں ہو سکتے جہاں پہ بہت ہی کیوٹک طریقے سے فرنیچر پڑا ہر چیز ایک سلیقے سے رکھی ہوئی ہوتی ہے تو ہمارے اندر موجود ہے کوئی الگ سے چیز نہیں ہے بس صرف ہمیں اس کو جو ہے وہ ابزارب کرنا ہے کہ واقعی موجود ہے یہ آپ نے بڑی اچھی بات بتائی کہ آپ کے اندر ہر انسان کے اندر ایک چیز ہوتی ہے جو اسے آرٹ کی طرف اٹریکٹ کر رہی ہوتی ہے اور کہیں وہ اس کا اظہار کر لیتا ہے اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں جو آپ کو ایک ملتی ہے اور آپ اس گاڈ گفٹڈ چیز کو آپ کس طرح یوٹیلائز کر لیتے ہیں اچھا ویژول آرٹسٹ کے بارے میں تو آپ مجھے کچھ یہ بتائیے کہ جو ویژول آرٹسٹ ہوتا ہے وہ ابھی اگر جو ہمارے پاس ہمارا کوئی پروگرام سن رہا ہے اس کے پاس کس حد تک کینوس ہے آپ کیا سمجھتے ہیں کیا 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 جا سکتا اس میں ایک تو یہ طریقہ یہ ہے کہ آپ آرٹ اسکول جائیں پورا کورس کریں ڈگری لیں اور پھر آپ جو ہے وہ آرٹسٹ بنیں یا کچھ سیلف ٹاٹ آرٹسٹ بھی ہوتے ہیں تو اس میں جو ہے آپ کو کچھ پینٹس آپ کو ہر جگہ پہ میسر ہوتے ہیں اسکیچ بک آپ کو پیپر مل سکتا ہے وہ نہیں تو ڈرائنگز آپ کر سکتے ہیں انک جو ہے آپ کو ہر جگہ پہ بہت ہی سستے طریقے سے مل جاتی ہے برشز مل جاتے ہیں خطاطی کچھ لوگوں کو بہت شوق ہوتا ہے تو ہمارا تو اسلامک آرٹ میں بھی شامل ہے خطاطی تو خطاطی آپ کر سکتے ہیں اور بھی بہت ساری آرٹ کے علاوہ بھی کرافٹ کی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں اب تو انٹرنیٹ پہ آپ کو بہت کچھ آرام سے مل جاتے ہیں ہاں ٹیوٹوریلز موجود مل جاتے ہیں تو آپ کو جو اپیل کرتا ہے وہ آپ جو ہے وہ کر سکتے ہیں ٹھیک ہے اچھا آپ پوچھنا چاہوں گی سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز جو میں سمجھتی ہوں انسپریشن کہاں سے ملتی ہے یا ملی ہے انسپریشن زندگی سے
अच्छा, आप और क्या कुछ सोचती हैं इसमें भी, क्रिएटिविटी तो होती है। हाँ, तो बहुत ज़्यादा सोचती हूँ, बीमारी है सोचने की. और मुझे जो होता है कि हर चीज़ का जो है ना, जैसे एक दिन भी अगर गुजर रहा है तो किस तरह से गुजर रहा है, कि आप लोगों से मिलते हैं, और मुझे लोगों की कहानियों में बड़ा इंटरेस्ट है, कि मुझे लोगों से मिलने का बहुत शौक है. ठीक है। तो इस तरह से मुझे इंस्पिरेशन मिलती है कि दुनिया में क्या हो रहा है, लोग ज़िंदगी कैसे गुजार रहे हैं, क्या स्ट्रगल्स हैं, किस तरह की पर्सनालिटीज़ हैं. अच्छा, रियल आर्ट को आप ज्यादा पसंद करती हैं या फिर इमेजरी और जो विजुअलाइज करती हैं चीजों को, उस पे ज्यादा आपका ध्यान होता है? मेरे काम का, क्योंकि हर आर्टिस्ट का एक जॉनरा होता है, तो मेरा जो जॉनरा है वो थोड़ा सा जो है एक्सप्रेशनिज्म, और इम्प्रेशनिज्म तो मैं नहीं कहूँगी, बट एक्सप्रेशनिज्म पे ज़्यादा जाता है. तो रियलिज्म तो नहीं है, बट मैं सेल्फ पोर्ट्रेट्स करती हूँ, अच्छा, और उसका भी एक पूरा एक कॉन्सेप्ट है, जो सोशल हमारे टैबूज़ हैं औरतों के बारे में, तो उसके ऊपर मेरा काम है ज़्यादातर, और जो कि बाहर एग्जिबिट यूरोप में या लंदन वगैरह में मेरे एग्जिबिशंस हो चुके हैं. और अभी एक नेदरलैंड्स में एक प्रोजेक्ट था, तो जिसमें वो उसके अगेंस्ट था कि एक हमारे आर्टिस्ट होते हैं नेदरलैंड्स में, हांस ओवरवल्ट, सो उनका उस जो पैलेस्टाइन में जो हो रहा था और लोगों को, बच्चों को शूट कर रहे थे, तो उन्होंने वो प्रोजेक्ट पूरा ऑर्गेनाइज, एज अ क्यूरेटर उन्होंने ऑर्गेनाइज़ किया था नेदरलैंड्स में, कि उन्होंने हमें काइट पेपर भिजवाए थे हर आर्टिस्ट को, कोई उसमें 15 आर्टिस्ट थे, और हमने उसके ऊपर पेंट किया था, ओहो, और वो जो काइट्स वापस गई थी, उन्होंने फिर उसकी काइट्स बनाई थी, और उन पतंगों को उड़ाया गया था नेदरलैंड्स में. तो उसमें जो था, उसमें वो इतना कोई तो आपका प्रोजेक्ट काइट फ्लाइंग की बात कर रहे जी, हैं काइट आप? फ्लाइंग की अच्छा बात कर रही हूँ, अच्छा काइट अच्छा फ्लाइंग की अच्छा बात कर रही हूँ. सो ठीक। वो कोई इतना इम्पैक्टफुल था कि वो, क्योंकि इसराइल के ख़िलाफ़ था वो, जो वो लोग दूसरे मुस्लिम ममालिक और दूसरे ममालिक के साथ कर रहे हैं, गाज़ा में जो, सीरिया में जो हो रहा है, सो वो उनके न्यूज़पेपर्स में उन्होंने हाँ, प्रिंट किया है, और फिर यूरोप के न्यूज़पेपर्स में वो प्रिंट किया है, और मेरा काम भी उसमें शामिल था. तो अच्छा, डच और इसराइली न्यूज़पेपर्स में जो आया था, उस जी, हवाले से कुछ आपका एक्सपीरियंस या फिर आपको क्या फीलिंग हुई, किस तरह आपको क्या हुआ? मुझे बड़ी खुशी हुई कि यू नो कि आपको जो है एक तरह से जो है वो रिकग्नाइज किया हाँ गया। रिकग्नाइज़ किया गया, और मेरा काम उसमें रिकग्नाइज़ किया गया, मेंशन किया गया कि, और फिर एक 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 वो एक आपको फील होती है कि 15 कंट्रीज से डिफरेंट आर्टिस्ट हैं, तो वो एक सिर्फ एक इंसानियत होती है ना, फ्रॉम ह्यूमन टू ह्यूमन, कोई नेशनैलिटी नहीं, और हम लोग सब एक बात कह रहे थे, और वो बात हमारी सुनी गई, उसने इतना एक जो है एक स्टिर पैदा किया कि उनको एहसास हुआ कि यू नो ये कुछ हुआ है. तो वहाँ पर भी कुछ प्रोटेस्ट वगैरह होने लगे कि ये प्रोजेक्ट बंद करिए, वो प्रोजेक्ट अब और जगहों पे होगा, और एज अ प्रोटेस्ट वो जो है ये जो हांस हैं ये पतंगे डिफरेंट जगहों पे उड़ाई जाएंगी. अच्छा, जी जबरदस्त। तो यस, ये बताएं कि ये जो काइट फ्लाइंग है, तो ये कितने ममालिक में इस वक्त तक ये डिस्प्ले हो चुका है, और क्या पाकिस्तान में है एक्सपेक्टेड? पाकिस्तान में एज अ क्यूरेटर अपनी कंपनी के थ्रू मेरा प्लान है कि मैं पाकिस्तान में होना अरेंज करवा के चाहिए। उसको लेकर आऊँ, और जो है हम वो पतंगे यहाँ पे उड़ा सकें. बट ये है कि अभी तक जो है वो नेदरलैंड्स में वलसिंजन एक जगह है, उधर उन्होंने ये अभी तक एग्जीक्यूट किया, वहाँ के एक बीच पे लोगों के साथ अच्छा उन्होंने वो काइट चढ़ाए हैं. अच्छा तो जी लोगों को पता, तब जो कितनी खूबसूरत लगती जी कि होंगी, है आर्ट ना, वर्क जो है वो आसमान में उड़ा आसमान में है. उड़ा है। तो ये कोई स्पेशल काइट्स हैं? जी, उनका जो पेपर था, जैपनीज पेपर उन्होंने जो भेजा था, तो कुछ सर्टन ग्राम्स होते हैं ताकि आप उस पर पेंट कर सकें, वो फटे नहीं, फटे नहीं है तो वो ना, उन्होंने डिफरेंट भिजवाया था. होगा जी जी बिल्कुल, डिफरेंट और था ना लोग ऐसा ना हो कि हमारी काइट्स भी जी. बनाना हाँ नहीं, शुरू क्योंकि अपनी पतंगों पे बिल्कुल ट्राई मत बना कीजिएगा, दीजिएगा, क्योंकि वो सारा ब्लॉटिंग हो जाएगी। क्योंकि और या तो वो उड़ेगी नहीं या फिर वो फट हाँ, कट जाएगी, कट जाएगी, भी सकती कट भी सकते, है. कट गई तो बहुत दिल कटेगा। एग्जैक्टली. चलिए जी। अच्छा, एक और चीज पूछना चाहूंगी कि आपको जो मिलेनियल ऑफ इंस्पिरेशन अवार्ड दाऊद फाउंडेशन से जो आपको मिला था, वो किस बेस पे मिला था, क्या किया था आपने, और किस वजह से वो आपसे इंस्पायर हुए थे, क्या हुआ था? आई एम ग्रेटफुल. तारा उजरा दाऊद जो है वो काफ़ी काम कर रही हैं जो ख़वातीन हैं हमारी, उनको एक प्लेटफॉर्म पे लाने के लिए और उनको इनक्रेज करने के लिए. तो मुझे आई थिंक कुछ जो मुझे कॉल आई कि मेरी जो है तुम्हें अवार्ड मिल रहा है, एंड आई सेड व्हाट, तो उन्होंने कहा कि मिलेनियल ऑफ इंस्पिरेशन अवार्ड मिल रहा है, और हम लोग 9 इंडिविजुअल्स थे जो कि बहुत सारा काम कर रहे हैं पाकिस्तान में, मेरे साथ और 8 लोग थे जो कि कुछ बहुत सारी चीज़ें कर रहे हैं.
तो आई एम इनफैक्ट उसकी तो मैं शुक्रगुजार हूँ, वो ये सिर्फ जो सारा काम मैं आर्ट के लिए कर रही हूँ, आर्ट सीन के लिए कर रही हूँ, तो उसी की बेस पे था। आर्ट सीन में से मुझे उन्होंने चूज़ किया और फिर ये मुझे अवार्ड मिला। ठीक है, ये तो बड़ी जबरदस्त चीज हो गई। ये मुझे बताएं कि जो काम होते हैं, जो भी एक एहसास होता है काम का, वो करके आपको कितनी सेटिस्फेक्शन फील होती है, क्या एहसास होता है कि ये तो जी मजा आ गया ये काम करके? कोई ऐसा काम, कोई ऐसा प्रोजेक्ट जिसमें आपने कहा कि वाओ, व्हाट इज इट? आई थिंक सारे प्रोजेक्ट्स मेरे बेबीज होते हैं। हाँ समिट किया था तो मैं पूरी बिल्कुल, क्योंकि आउटडोर्स काम था महीनों, तो मेरे मुंह पे सनबर्न्स आ गए थे अच्छा। और ये पूरा जल गया था। बट उसके बाद फिर मुनक्कश किया था तो वो भी आउटडोर्स था, तो फिर मैं और काली हुई। अच्छा तो बट ये कि अब जो है कबूतर मेरा प्रोजेक्ट चल रहा है, हाँ सो ये है कि हर प्रोजेक्ट के डिफरेंट चैलेंजेस होते हैं, तो थ्रिलिंग होता है, टायरिंग होता है, चैलेंजेस होते हैं, रोना भी आता है, गुस्सा भी आता है। बट ये कि आखिर में आपको एक सेटिस्फेक्शन होती है कि जब आप रात को थके हुए सोते हैं तो आपको पता होता है कि आपने आज कुछ किया है। ये बड़ी मजेदार बात है कि आप जो है वो चीजों के बारे में आप सोचें और फिर उसके उसका आपको कोई ना कोई अच्छा इम्पैक्ट ना सिर्फ मिल रहा हो बल्कि आप उसको महसूस भी कर रहे हो, ये सबसे अच्छी बात है। अच्छा, क्या समझती हैं आप, कुछ यूथ को बहुत ज्यादा प्रमोट करती हैं, तो मतलब वहां से आपको कैसा रिस्पॉन्स मिलता है? यूथ को प्रमोट करने का मकसद ये है कि आई बिलीव के जो जैसे मेरे जो सीनियर्स हैं, मेंटोर्स हैं, जब मैं नहीं थी, मैं कोई 10 साल से काम कर रही हूँ, तो उन्होंने मुझे सपोर्ट किया, उन्होंने मुझे जो है गाइड किया, सपोर्ट किया, उस वक्त मुझे उनकी ज़रूरत थी। तो आई बिलीव के जब भी जो भी काम कर रहा होता है, तो हमारी ये एक तरह से एक फ़र्ज़ है कि हम सबको साथ लेके आगे चलें, क्योंकि आप अकेले तो आगे बढ़ सकते हैं ना, जब आप सबको आगे साथ लेके चलते हैं तो फिर कुछ चेंज हो सकता है। और फिर हमारे आर्ट सीन में सब कुछ इतना बेसिक लेवल पे है कि जो जो है ना शुरुआत हो रही है हर चीज़ की, और काफ़ी सारे यंग आर्टिस्ट हैं, बहुत ही टैलेंटेड आर्टिस्ट हैं। मेरे प्रोजेक्ट्स में काफ़ी यंग आर्टिस्ट काम कर चुके हैं, टैलेंटेड आर्टिस्ट काम कर चुके हैं, तो उनको सिर्फ जो है एक मौका मिलने की देर है। सो इस वजह से मेरी कोशिश होती है कि मैं जितना प्रमोट कर सकती हूँ, काफ़ी कुछ आर्टिस्ट तो ऐसे भी हैं कि मैंने और गैलरी शोज़ भी किए हैं, आलियांस फ्रांसिस पे, फेयर हॉल पे, उसमें जो है कुछ जिन लोगों का मेरे साथ पहला शो था, अब शो मतलब एग्जिबिशन था, तो वो अब जो है वो माशाल्लाह से इंटरनेशनली एग्जिबिट कर रहे हैं। सो वहाँ पे जाके आपको फिर बहुत तसल्ली होती है। अच्छा, जो ये एक खूबसूरत बात आपने मुझे बताई है अपने नए लोगों के बारे में, यूथ के बारे में, इस काम के बारे में, तो सबसे पहले ये मुझे बताइए, जैसे हमारी जिंदगी में कुछ चीजें ऐसी होती हैं, यानी कि एज ए स्टूडेंट अगर हम कुछ सीखना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, कोई काम करना चाहते हैं, तो हमें बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ता है। तो आप क्या समझते हैं कि जो हमारे नए बच्चे हैं, हमारा यूथ टैलेंट है, तो वो टैलेंट मतलब कितना कैपेबल है, या आपको कैसा लगा है कि वो किस तरह का काम कर सकता है? कैपेबल तो बहुत है, बट मैं ये कहूँगी कि जिस तरह से उनको अक्सर अब थोड़ा सा भी ये लगता है ना कि जो आपके सीनियर्स हैं, अगर मैं ये कहूँ कि जी मेरे जो सीनियर्स हैं वो तो भाई वाह कितनी ज़बरदस्त मज़े की ज़िंदगी है, तो हम लोग को जो है वो उन्होंने भी पहला दिन उनका था जहाँ से उन्होंने शुरू किया था, मेहनत करके आ गए हैं, तो टैलेंट बहुत है, बट ये है कि थोड़ा सा उनको ये समझने की ज़रूरत है कि सबने मेहनत की होती है, सबका पहला दिन होता है, और आप मेहनत एक दिन के ऊपर डिपेंड करके, डे बाय डे करके आप आगे बढ़ते हैं। आपको कितना भी कोई आपको प्रमोट कर ले, सपोर्ट कर ले, जब तक आप खुद से मेहनत नहीं कर सकते वो आगे नहीं आ सकता। ठीक है जी, जबरदस्त बातें हो रही हैं इस वक्त, आपके मैसेजेस शामिल करेंगे, लेकिन एक न्यूज ब्रेक के बाद, इस वक्त एक गाना, और गाने के बाद हम वापस आते हैं थोड़ी देर में। जी, प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं एक मरतबा फिर हम आ चुके हैं, मुझे असमा तौहीद कहते हैं, मेरे साथ महरीन हाशमी मौजूद हैं, बड़े मजे मजे की बातें हो रही हैं और फिर ज्यादा मजा आता है बिल्कुल और जब लाइव प्रोग्राम हो रहा होता है तो मुझे लाइव चीजें बड़ी पसंद है, इसमें ना आपकी इधर उधर की चीजें भी चली जाती हैं और फिर बड़ा हम एंजॉय कर रहे होते हैं। अच्छा मेरी आपके जो है वो मजेदार सी चीज में पूछना चाहूंगी कि आपकी जो ऑनगोइंग प्रोजेक्ट है कबूतर, उसके बारे में जरा आप मुझे बताइए कि हमारे सुनने वालों को कि वो क्या है, किस तरह का है, क्या क्या चीजें उसमें शामिल हैं। कबूतर जो है मेरा
बेबी प्रोजेक्ट है, क्योंकि मेरी कंपनी का एक तो पहला प्रोजेक्ट अच्छा है पहला है, और मैंने इसकी वजह से कंपनी बनाई है बेसिकली, क्योंकि ये अच्छा प्रोजेक्ट इतना, इसका कोई मैग्नीट्यूड इतना हाई हो गया था कि यू नो हाँ कि इतने लोग इसमें इन्वॉल्व हैं। ये कल्चरल एक्सचेंज एग्जिबिशन है, ट्रैवलिंग एग्जिबिशन है 5 कंट्रीज के दरमियान, अच्छा सो जिसमें मैं क्यूरेट कर रही हूँ, और फिर उसमें आर्टिस्ट हैं इटली, फ्रांस, नेदरलैंड्स और टर्की सर। अभी जो है ये लॉन्च हुआ है अप्रैल में अलियांस फ्रांसिस पे, और उसमें हमारे पास आर्टिस्ट आए थे नेदरलैंड्स, इटली और टर्की से। यहाँ पे पूरा काम एक एग्जिबिशन हुआ था, और उसके बाद जो है ये जाएगा, आप अगस्त सितंबर में ये ट्रैवल करेगा। फर्स्ट ये नेदरलैंड्स जाएगा, वहाँ पे ये ट्रैवल एग्जिबिशन होगी, फिर उसके बाद वहाँ पे जो आर्टिस्ट हैं हम उनसे मिलेंगे, जो डच आर्टिस्ट हमारे साथ हैं, फिर उसके बाद हम फ्रांस जाएंगे, वहाँ पे पैनल डिस्कशन है, फिर उसके बाद जो है ये इटली जाएगा, सो फिर टर्की इसमें सर। है क्या? मैं आपको बता रही हूँ, हाँ उसमें क्योंकि मुझे थोड़ा वो क्योंकि जी जी मैं एक्साइटमेंट बता दूँ, क्योंकि कबूतर की कहानी थोड़ी सी लंबी है तो बहुत सारी इसमें डिटेल्स हैं। इसको मैंने 2015 में कॉन्सेप्ट सोचा, कंसीव किया था, सिर्फ लिखा था कॉन्सेप्ट, तो वो फिर उसके बाद जो है सीखा के जो है सबमिट किया और डिफरेंट चीज़ें की कि इसको एग्जीक्यूट कैसे करने है, क्योंकि इस तरह के प्रोजेक्ट था कि पहली दफ़ा हो रहा था पाकिस्तान में, और फिर मैं खुद जो है वो ज़ाहिर सीख भी रही थी, और यहाँ पे इतने ज़्यादा चैनल्स नहीं है क्यूरेटर्स के लिए। सो ये जो पूरा प्रोजेक्ट है इसमें पहले तो कॉन्सेप्ट इस तरह से है कि अब हमारा जो आइडेंटिटी थी मुगल एरा में कि कबूतर हम लोग भेजते थे मैसेज देने के बिल्कुल लिए, पैगाम बिल्कुल देने के लिए, ठीक है तो मुझे ये था मेरा जो पहला पर्पस था कि जो आर्टिस्ट ट्रैवल करें, क्योंकि जब मैं अपना काम आर्टवर्क बेचती थी या कोई बायर्स खरीदते थे या कलेक्टर्स के घर पे जाता था, तो वो कहते थे कि यू नो कभी हमारे घर पे आओ, तुम्हारा आर्टवर्क मौजूद है, या तुम तो हमारे घर में हो, सो यू नो आपका एक पीस जाता है जब भी आप कुछ क्रिएट करते हैं, सो आपका एक हिस्सा होता है वो। सो वो दूसरा उसका कॉन्सेप्ट था। तीसरा ये था कि कल्चरल एक्सचेंज हो, कि हम तो मैं खुद ट्रैवल कर चुकी हूँ एग्जिबिशंस के लिए, करती रहती हूँ, तो जब हम जाते हैं तो उनको ये बड़ा एक एक कल्चरल शॉक और एक क्यूरोसिटी होती थी ना कि ओके अच्छा आप पाकिस्तान से हैं, तो यू नो और एक इमेज बना हुआ होता है कि पाकिस्तान के लोग तो यू नो नकाब करते होंगे, ये करते होंगे, तो जब मैं यूरोप गई तो मुझे डिफरेंट डिफरेंट तरह के रिएक्शंस मिले। फिर मैं खुद भी काम कर रही थी वहाँ पे आर्टिस्ट के साथ और अपना काम एग्जिबिट कर रही थी, तो ये तीसरी ये वजह थी कि यू नो कि पाकिस्तान के जो तीन, हर कंट्री से इस प्रोजेक्ट में 3 आर्टिस्ट हैं, सो ये था कि एक तो वो लोग यहाँ पर आएँ, हमारा जो टूरिज्म है और पाकिस्तान का एक सॉफ्टवेयर इमेज पैदा हो कि वो हमारा आर्ट सीन आके देखें, और फिर इसके बाद हम वहाँ पे जाएँ। जब आप खुद से जाते हैं तो फिर आपकी जो इंटरेक्शन, कल्चरल एक्सचेंज और कनेक्शन होते हैं वो डिफरेंट तरह का होता है। यूजली होता है कि आपने काम भेज दिया, लग गया और ख़त्म, वो एक जो है आपका कनेक्शन नहीं होता। ठीक है तो फिर जब वो लोग यहाँ पर आए, 3 आर्टिस्ट थे, बहुत सारे आर्टिस्ट हैं इसके पीछे, बहुत सारे लोगों की मेहनत है इसके पीछे, सो पाकिस्तान से तो फरुख शहाब हैं, अकील सोलंगी हैं और हिना तबस्सुम हैं, नेदरलैंड से हमारे पास यूरी के क्यूरेटर आई थी, इटली से क्रिस्टियाना डी माखी, उसके बाद जो है टर्की से जानसू अर्गेन, और वाह जब वाह, वो यही में मैं आपको इतनी जबरदस्त बात पे रोकती हूँ क्योंकि कमर्शियल ब्रेक है और ओके टाइम श्योर पे श्योर, चलना उसके बाद चाहिए, उसके बाद हम फौरन वापस आते हैं और फिर आपसे मजेदार बातें करते हैं। जी बिल्कुल, हम आपके साथ हैं और हस्बैंड वादा कमर्शियल के बाद हम आ चुके हैं और उसको आप यहीं पे जहाँ से आपने टर्की पे रोका था वहीं से शुरू कर दीजिए। मैंने जानसू पे रोका था, जानसू अर्जुन, उनकी परफॉर्मेंस थी, क्योंकि परफॉर्मेंस आर्ट भी एक नया जॉनरा है, तो ये लोग आए हमारे साथ, इन्होंने पूरा लॉन्च किया, हमने काम एग्जिबिट किया, फिर उसके बाद एक हफ़्ता उन्होंने यहाँ पे गुजारा, हमने उनको पूरा कराची दिखाया, और यहाँ पे जो हॉस्पिटैलिटी और जो मेहमान नवाजी थी, तो वो ऐसा लग रहा था कि हम पता नहीं कितने अरसे से एक दूसरे को जानते हैं, वाह और इतना स्ट्रॉन्ग कोई कनेक्शन है कि मुझे वो लोग अब भी याद आते हैं, और मैं दिन गिन रही हूँ कि जब हम ट्रैवल करेंगे और उनके कंट्रीज़ में जाएंगे तो हम लोग फिर दोबारा से मिलेंगे और फिर इकट्ठे होकर काम क्या करेंगे। बात है, बड़ी खूबसूरत बात आपने की है। और मेरा ख्याल है कि जो आपका ये प्रोजेक्ट है इससे ना सिर्फ ये कि कल्चरल एक्सचेंज जो है वो हमारा एक अच्छा इम्पैक्ट जाएगा बल्कि लोग भी इसको जरूर पसंद करेंगे, बहुत अच्छा होगा। अच्छा, मैं बड़ी एंथुसियास्टिक हो रही थी कि क्या है इसमें, कबूतर में क्या चीज होगी और इसमें क्या कुछ चीजें हैं, वैसे आपने क्या सोचा हुआ है इसके बारे, ये एक मतलब आपने भी हिडन रखा हुआ है या फिर कुछ चीज आपने
कुछ क्रिएटिविटी आप अपनी सामने लाएंगी, क्या है? कबूतर का ये है कि इसका जो कॉन्सेप्ट है, क्योंकि हर आर्ट शो में एक कॉन्सेप्ट पे सारे आर्टिस्ट काम करते हैं, तो इसमें जो भी आर्ट वर्क है वो है पीस और हार्मनी के हवाले से. ओ सो जो 5 कंट्रीज मिलके हम जो सारे आर्टिस्ट इकट्ठे हो रहे हैं, और आर्टिस्ट के अलावा भी जो हमारे वहाँ पे डिफरेंट वेन्यूज़ हैं वो इकट्ठे हो रहे हैं, वहाँ के क्यूरेटर्स, वहाँ के जो है मिनिस्टर्स, मेयर्स, और जो डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस हमारे साथ काम कर रही हैं, तो उन सब की एक काविश इसलिए है कि हम लोग ये दिखाना चाह रहे हैं कि एक ग्लोबल लेवल पे आर्ट क्या इम्पैक्ट शो कर सकता है. और फिर दूसरा ये कि हम लोग पाकिस्तान को कहते रहते हैं कि पाकिस्तान में ये होता है वो होता है, तो हर कंट्रीज़ में जो उनके जो सियासी मसाइल हैं, उनके जो अमन के हवाले से मसाइल है, उन सब का जो एक पिक्चर हम दिखाना चाह रहे हैं. एक तरह से एक विजुअल है कि एक आर्टिस्ट बगैर, जब हम आर्टिस्ट मिलते हैं तो हमें कोई इस चीज़ का कोई प्रेशर नहीं होता ना कि आप कहाँ से हैं और आप तो डच हैं, और कोई रेसिज्म नहीं है, कोई सेग्रीगेशन नहीं है, कोई जो है डिफरेंसेस नहीं है, कोई फ़र्क नहीं करते एक दूसरे में, सिर्फ इंसानों की तरह मिलते हैं. तो एक तरह से ये पूरा जो ग्लोबल लेवल पे हम 5 कंट्रीज़ को लेके आना चाह रहे हैं कि हम ठीक यहाँ पे पाकिस्तान में बैठ के, मैंने उन लोगों को जो है कोऑर्डिनेट किया और उन लोगों को यहाँ पे बुलाया और वो आए और उन्होंने एक अच्छा वक्त गुजारा और हमारे साथ काम किया. सो ये बहुत बड़ी बात है पाकिस्तान के लिए कि यहाँ पे लोग आना चाहते हैं और जो है बहुत अच्छी यादें लेके जा सकते हैं. क्या बात है, बहुत अच्छी बात है। इस वक्त हम प्रोग्राम में शामिल कर रहे हैं एक कदर बड़ा खूबसूरत सा गाना, और मजीद आपसे बातें करेंगे मेरी, तो ये सॉन्ग सुनते हैं फिर वापस आते हैं। प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं, हम आपके साथ हैं, मुजस्मा कहते हैं, और मेहरीन हाशमी हमारे साथ हैं, विजुअल आर्टिस्ट क्यूरेटर, और हम उनसे बात कर रहे हैं कुछ उनके प्रोजेक्ट्स के हवाले से। अच्छा मेहरीन, ये मुझे बताइएगा कि आपका दूसरा प्रोजेक्ट आहंग था, उस हवाले से कुछ बताएं, क्या था उसकी थीम क्या थी? आहंग जो है वो एक थोड़ा सा एक रॉ पिक्चर थी, कि जो है उसका भी मकसद जो है ग्लोबल लेवल पे सारे आर्टिस्ट को साथ इकट्ठे लेके आना, और जो जंगें और जो वॉरफेयर चल रहा है उसके हवाले से बात करना था. तो उसमें कोई मेरे पास 13 डिफरेंट ममालिक से 30 के करीब आर्टिस्ट थे, और न्यू मीडिया आर्ट था. इसलिए था क्योंकि फिर आर्ट वर्क की जो है वो लॉजिस्टिक्स आपकी इजी हो जाती हैं, तो उसमें वीडियो इंस्टॉलेशंस थी, डिजिटल आर्ट था. उसमें मेरे पास आर्टिस्ट थे इंडोनेशिया, नेपाल, फलस्तीन, इंडिया, अच्छा पाकिस्तान, मलेशिया, मकाओ, चाइना, जापान, अच्छा ईरान, अफगानिस्तान, अरे आई थिंक मैं सबके नाम ले चुकी हूँ शायद, या कुछ मिस हो गए तो आई एम सॉरी. बट उन सब का काम, कि कुछ आर्टिस्ट जो थे मलेशिया से, एक आर्टिस्ट हैं तो वो अपने सुडो नेम से काम भेजते थे, ओ क्योंकि उनको ये था कि जो है मैं अलाउड नहीं हूँ इस टॉपिक पे बात करने के लिए. फिर एक आर्टिस्ट हैं जो कि रेफ्यूजी कैंप्स में पैदा हुए थे. फिर अफगानी जो आर्टिस्ट हैं उनका पूरा काम जो है वो जंग के जो इम्पैक्ट्स होते हैं पूरी दुनिया में उसके हवाले से है, क्योंकि जो इन लोगों के ममालिक में हो रहा है उसकी एक क्लियर पिक्चर थी, कि जो है एक तरह से एक पीसफुल प्रोटेस्ट हम कह सकते हैं, कि एक क्यूरेटोरियल एक्टिविज्म कहा जाता है इस चीज़ को. ठीक है। सो उस हवाले से था कि यू नो कि आप जो चीज़ें होती हैं और जो जंगें चलती हैं और जो हालात ख़राब हैं, तो उससे ये सारी आपकी पिक्चर दुनिया में आती है. तो अच्छा ये लाहौर अलियंस फ्रांसिस लाहौर में एग्जिबिट हुआ, फिर इस्लामाबाद में PNCA पाकिस्तान नेशनल गैलरी ऑफ आर्ट्स, फिर कराची में अलियंस फ्रांसिस कराची में ही एग्जिबिट हुआ. और ये स्क्रीन्स पे थोड़ा डिफरेंट काम था, क्योंकि न्यू मीडिया इतना पाकिस्तान में कॉमन नहीं है. सो उसमें स्क्रीन्स थी और उस पर ये सारी वीडियोज़ अच्छा जो स्क्रीन्स थी, पे थी वैसे जी ही। जी अच्छा स्क्रीन्स पे वीडियो इंस्टॉलेशंस के होते हैं कि कॉन्सेप्चुअल वीडियोज़ होती हैं. सो वो जो है हमने LCD स्क्रीन्स इंस्टॉल की थी और उसके ऊपर ये सारी वीडियोज़ प्ले हुई थी. तो कुछ उसमें मुझे रिएक्शंस मिले कि बहुत डिस्टर्बिंग भी है, एग्रेसिव हाँ है। एग्रेसिव है, कि यू नो. तो देन उसका मकसद ये था कि जब आप कुछ चीज़ें, एक रिएक्शन आवाम का आता है ना, तो वो एक इम्पैक्ट पैदा करता है. जब आप देखते हो फिर आप फील करते हैं, तो फिर आप उस चीज़ के बारे में कुछ सोचते हैं कि ये नहीं होनी सही चाहिए. है, सो बिल्कुल। उसका जो है वो अरब और एशिया के कंट्रीज़ थे. तो उसका इंशाल्लाह ताला 2020 में इरादा है कि मैं उसको दूसरे कंट्रीज़ में लेके जाऊँगी और फिर वहाँ पर भी एग्जिबिट करूँगी. वाह, बड़े अच्छा एक आपका कॉन्सेप्ट है। और वैसे एक जो है वो एक सवाल मेरे जहन में आ रहा था कि जो हॉट बलून्स फ्लाइंग होती है, जैसे काइट फ्लाइंग पे आप लोगों ने किया था, इस पे कुछ कभी किया या कभी सोचा, या इस पे क्यों नहीं सोचते आप? अभी तक तो नहीं सोचा, मगर सोचा जा सकता है. है ना? हम लोग टर्की में कबूतर करेंगे तो वहाँ पे तो बहुत ज़्यादा है.
जी हाँ, वहाँ पे तो बहुत ज़्यादा है। अच्छा ये मुझे बताएं कि ये जो एक एक क्यूरेटर है वो एक पीस को फैलाने में भी बहुत बड़ा किरदार अदा कर सकता है, बहुत सारे काम कर सकता है। तो इसमें क्या एक आर्ट से, उस आर्ट वर्क से क्या लोगों की सोच बदली जा सकती है या उस पर फर्क पड़ता है? बहुत ज़्यादा। आप जो है एक आर्टवर्क से जो है आप चीज़ों को डिफरेंट जाविये से आप दिखा सकते हैं। और अगर हिस्ट्री में देखा जाए, ऐसे पाकिस्तान की नहीं, मैं पूरी यूरोपियन आर्ट, फ्रेंच रेवोल्यूशन, और मैं पूरी हिस्ट्री की बात, आर्ट हिस्ट्री की बात करूँगी, कि लिटरेचर, हिस्ट्री, आर्टिस्ट्स और राइटर्स, ये सारे जितने भी इनकलाब आए हैं ये सारे कनेक्टेड होते थे, और इनकी वजह से आता था। क्योंकि ये हम लोग जो है सोच सकते हैं, और हम लोग एक आवाम को जो है एक सोच प्रोवाइड करते हैं ना कि ये चीज़ गलत हो रही है और आपको इस तरह से नहीं, इस तरह से सोचना चाहिए। तो जितने भी इनकलाब आते हैं, ज़्यादातर पाकिस्तान बना, अल्लामा इकबाल ने उनका, उसका नज़रिया ही नजरिया है, वो जो कि हाँ शायर, बिल्कुल ख्वाब उन्होंने दिया था अपनी शायरी से दिया था, वो भी एक आर्ट की फॉर्म है। तो जितना भी इम्पैक्ट होता है जो, वो आर्ट के ज़रिए ही हमारा इम्पैक्ट होता है। बाकी जो है ज़िंदगी गुजारना, बसर करना, तो एक जो है एक रूटीन है ना कि आपको करनी है, मगर जो उसके डब्बे के बाहर, आउट ऑफ द बॉक्स जो हम कहते रहते हैं, तो वो जो चीज़ आपकी डेवलप होती है वो आर्ट के ज़रिए होती है। मेरे जितने भी मेरा अपना काम लेके, और जितने भी छोटे मोटे बड़े प्रोजेक्ट्स या छोटे प्रोजेक्ट्स, सबका एक मकसद होता है, और एक एक जॉनरा है कि यू नो क्यूरेटोरियल एक्टिविज़म। तो मेरी कोशिश होती है कि हर प्रोजेक्ट में कुछ जो है एक कॉज हो, उसका कोई मकसद हो, उसका कोई इम्पैक्ट हो, सिर्फ वो अच्छा लगने के लिए ना हो, कि लोगों को ठीक कुछ अवेयरनेस मिले, कुछ सही सोच में तब्दीली आए। सही। और सोच की तब्दीली बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि हमारे अंदर जो भी एक हालत होती है उसको बदलने के लिए हमारे जितने भी खास तौर पर जो फ़नून लतीफ़ा से ताल्लुक़ है, जिनमें एस्थेटिक सेंस होता है, जो डिफरेंट तरीके के साथ आप को प्रमोट कर सकते हैं, तो जो कल्चरल बैकग्राउंड्स रखने वाले ममालिक होते हैं या लोग होते हैं जिनका रिच कल्चर होता है, वो ना सिर्फ ये कि पीस, हार्मनी इन चीज़ों को पसंद करते हैं बल्कि इसको आगे बढ़ाने की कोशिश भी करते हैं। प्रोग्राम में एक अदद हम शामिल कर रहे हैं सॉन्ग, और सॉन्ग के बाद हम वापस आते हैं और मज़ीद महरीन से बातें करते हैं हमारे साथ ही हुई। जी हम आपके साथ हैं और महरीन जो है उनसे हम बातें कर रहे हैं कुछ उनके आर्ट के हवाले से। अच्छा महरीन, हमने कुछ आपके प्रोजेक्ट्स के बारे में भी जो है वो ज़ाहिर बात की है। ये मुझे बताएं कि जो आपने इंटरनेशनली एग्जीबिशंस की हैं उनमें क्या रिस्पांस आपको मिला और किस तरह का लोगों का फीडबैक था? काफ़ी अच्छा रिस्पांस था, और जो है एक तरह से जो आपको, जो आपके सारे नाम लिखे हुए होते हैं ना, कि फला आर्टिस्ट फ्रॉम जर्मनी एंड देन नेदरलैंड्स एंड ऑस्ट्रेलिया और दिस एंड दैट, तो जब वो लिखा हुआ आता है महीन हाशमी फ्रॉम पाकिस्तान, आपके नाम के आगे लिखा हुआ होता है, हाँ तो तब आपको जो है वाकई में पाकिस्तान से मोहब्बत होती है, कि वो आपको वाकई एक आइडेंटिटी का एहसास होता है। मुझे अब तक काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला है, लंदन में मैं शो कर चुकी हूँ, आई एम वेरी ग्रेटफुल फॉर दैट। सो अब तक तो मुझे काइट फ्लाइंग में भी काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला, तो और भी बहुत सारे आर्टिस्ट हैं जो कि बाहर एग्जिबिट कर रहे हैं, तो हमारा रिस्पांस बहुत अच्छा आता है अब तक तो। अच्छा वेरी गुड, ये तो आपने बड़ी अच्छी बात बताई। अच्छा एक कुछ जिंदगी की बातें ऐसी होती हैं कि जो कि आपको एक पर्सनल उसमें ले जाती हैं, आप कभी सोच में लग जाते हैं। थोड़ा सा अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में बताएं कि आपके जो काम है उससे आपकी पर्सनल लाइफ में कभी कोई फर्क पड़ता है या फर्क पड़ा है? मेरा जो काम है वो, इनफैक्ट मेरे साथ कुछ ऐसी मेरी जो स्टोरी है मैं ज़्यादा नहीं बता सकती इस वक्त, मगर ये है कि वो मेरे काम जो है वो प्योरली उसके ऊपर बेस करता है, जो मेरी कहानी है। इनफैक्ट अभी कुछ 2 दिन पहले एक राइटर है, उन्होंने मेरे ऊपर फीचर लिखा है, एंड मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ उनकी। बाकी ये है कि आ चुके हैं काफ़ी पेपर्स वगैरह में, तो मैं ये सजेस्ट करूँगी कि इस वक्त मैं जो भी मेरा सोशल टैबूज पे और जो इमोशनल हेल्थ पे जो काम है, वो जो है मेरी वेबसाइट पे mehreenhashmi.com, या फिर मेरा जो इंस्टाग्राम है mehreenhashmi_official, या फेसबुक पेज mehreenhashmi मिल सकता है, तो उस पे जो है वो जाके देख सकते हैं। और जो मेरे आर्टवर्क के हवाले से जो जितनी भी सारी डिटेल्स हैं वो उसके, क्योंकि वो इस तरह की कुछ चीज़ें हैं कि मैं इस वक्त इमोशनली तैयार नहीं हूँ
वन ऑन वन बात करने के ठीक लिए, है मगर मैं वीडियोस उसकी अवेयरनेस के लिए बनाती हूँ, और जो मेरी पेंटिंग्स वगैरह हैं वो थोड़ी सी कंट्रोवर्शियल हैं कि पाकिस्तान में वो नहीं लग सकता, मगर ये है कि वो यूरोप में खवातीन बहुत के ज़्यादा हवाले से है। ख़वातीन के हवाले से बेसिकली वो असॉल्ट्स पे काम है. ठीक सो जो ट्रामा, डेवलपमेंटल ट्रामा और एन्जाइटी डिसऑर्डर जो मेरे साथ प्रॉब्लम्स हैं, तो उसकी जो डिपिक्शन है उसके ठीक है हवाले से काम है. तो बहुत ठीक इंटेंस काम है, और मैं ये कोशिश करती हूँ कि क्योंकि उसके बहुत सारे ट्रिगर्स और बहुत सारी स्ट्रगल्स होती हैं एवरी डे. सो अभी जो मेरा इमोशनल स्टेट चल रहा है, तो मैं वन ऑन वन बात नहीं करती, मगर मैं एक कैमरा के सामने बैठ के एक्सप्लेन कर सकती हूँ उसके बारे में. मैं लिखती भी हूँ तो वो लिख सकती हूँ, या फिर मैं जो है एग्जिबिट करना एक डिफरेंट चीज़ होता है, और अल्फाजों में कहना एक डिफरेंट होता मुश्किल होता है। है, बेशक बहुत बेशक मुश्किल होता है. तो बट मैं बेशक ज़रूर ये कहूँगी कि जाके अगर समझना चाहें, क्योंकि मेरा जो एक प्रोजेक्ट है उसके बारे में मैं बता सकती हूँ, हु विल अटेंड माई फ्यूनरल, जिस तरह से मेरी कहानी है उस तरह से. उसमें यह है कि बहुत सारी सीरीज़ हैं, क्योंकि कॉन्सेप्चुअल प्रोजेक्ट है. वो काम बांग्लादेश में उन चिटागोंग बिनाले में लगना था, मगर उनकी गवर्नमेंट को मंजूर नहीं था कि पाकिस्तान से आर्टिस्ट आए और लगाए, क्योंकि हमारे कुछ करंट अफेयर, हमारे अफेयर्स जी इतने अच्छे नहीं डिस्प्यूट्स हैं. हैं। हाँ, हाँ डिस्प्यूट्स हैं, तो वो कैंसिल हो गया. बट ये है कि अब वो नेपाल जाएगा. तो उसमें जितनी भी हमारे पास मेरे काम की वजह से कुछ पिछले सालों, क्योंकि मैं सोशल मीडिया पे, पाकिस्तान में तो नहीं लगता था, बट इमेजेस मैं सोशल मीडिया पे शेयर करती थी, और मेरे पास जो है वो ईमेल्स और मैसेजेस आते थे मर्दों के, औरतों के. और उसके बाद जो है फिर मैंने सोचा कि कुछ ऐसा होना चाहिए कि इनकी कहानियाँ जो है शेयर की जा सकें. सो ये जो प्रोजेक्ट है, हु विल अटेंड माई फ्यूनरल, थोड़ा सा डार्क और नेगेटिव और बहुत इंटेंस किस्म का प्रोवोकेटिव है. सो उसमें जो है मैंने फिर लोगों से कहानियाँ मांगी कि जो डोमेस्टिक वायलेंस होता है, हमारी जो औरतें सफ़र करती हैं, आदमी सफ़र करते हैं, बच्चों के साथ मैं काम कर चुकी हूँ, जो बच्चे सफ़र करते हैं, तो उनकी जो कहानियाँ वो जो कह नहीं पाते, तो उन्होंने मुझे वो कहानियाँ भेजी हैं, और वो वाह मैं अपने आर्टवर्क में उसको यूज़ करके मैं फिर जो है वो भी ट्रैवलिंग शो है. सो वो फिर डिफरेंट ममालिक में जाएगा, और मेरी कोशिश है, मेरी बड़ी ख्वाहिश है कि मैं पाकिस्तान में बग़ैर किसी सिक्योरिटी इशू के बहुत आराम से वो काम एक दिन डिस्प्ले करूँ. एक और चीज मैं महरीन चाहूंगी कि एक जो आर्टिस्ट होता है, चाहे वो सिंगर है, एक अच्छा पोएट है, या फिर एक जैसे आप पेंट करती हैं चीजों को, जो वो अपने आर्ट में देता है उस वो बहुत ज्यादा सेंसिटिव होता है। और जब तक, बल्कि ये तो हमें अक्सर कहा जाता है कि जो राइटर्स को, कि आप में कुछ ना कुछ होता है जब जिंदगी में, तो आप एक बहुत परफेक्ट काम कर पाते हैं। ये हकीकत है जी कि जब आपकी अपनी जिंदगी में कुछ ऐसा फ्लॉ होता है, कोई ऐसा मसला होता है, जिसकी वजह से फिर आप एक बहुत ही मास्टरपीस क्रिएट करते हैं, या फिर कोई चीज आप ऐसी दे देते हैं। अच्छा, हम थोड़ा सा इसमें से निकलते हैं और हम कोई अच्छी सी बात अच्छी करते सी हैं। बात करते ये मुझे हैं. बताएं कि खाना छाना बना लेती हूँ। ओ, बहुत शौक से मेरी हॉबी है कुकिंग. अच्छा, मैं सोचती थी कि इतनी, जैसे होती ना हमारी आर्टिस्ट वगैरह कहती है, हमें चाय और अंडे के अलावा नहीं, कुछ नहीं आता। क्योंकि कुकिंग, मैं कुकिंग मेरे लिए, क्योंकि कुदरत है ना कि सब्जी, मुझे सब्जियां बनाने का बहुत शौक है. क्योंकि अच्छा, आप अलमिया के छोटी छोटी ये आर्ट वर्क्स होते हैं, सब्जी जिसमें भी का, हाँ, आर्टवर्क तो मुझे बड़ा फैसिनेट करते हैं फ्रूट्स सही और सही ठीक सब्जियां, फल और सब्जी ना. तो मैं बहुत शौक से, इनफैक्ट जब मुझे सोचना होता है अपने काम के बारे में भी, और एक टाइम ऑफ चाहिए होता है, तो मैं बहुत खाने पकाती हूँ. इनफैक्ट ये तो हर बड़ी वक्त कुछ ना जबरदस्त बात कुछ होगी। पक रहा होता है. अच्छा, हाँ जिसको किसी को भी क्रिएटिविटी चाहिए, वो मेरी इनको अपने घर बुला के खाने जी जी जरूर पकवा आए, आप मेरे घर आ जाएं खाने के लिए. ले। ग्रेट। बल्कि मेरा ख्याल है महरीन कि आप जितनी ब्रेवली अपने आप को डिस्क्राइब कर लेती हैं लोगों के सामने, ये भी एक बहुत बड़ा स्टेप है, बहुत बड़ी बड़ा बात है, है, वरना और लोग छुपाते हैं छुपाते हैं. चीजें। नहीं, इनफैक्ट मैं सोचती हूँ कि एक ब्लेसिंग है कि मैं एक आर्टिस्ट हूँ और क्यूरेटर हूँ, और मैं अपनी कहानी बता सकती हूँ लोगों को. सही, क्या बात है। इसी बात पर हम एक अच्छा सा गाना नासिर हसन की आवाज हमारे आपके पास, और हम आ चुके हैं इस वक्त, मेरी हमारे साथ है एक बड़ी हंसती मुस्कुराती और प्यारी सी बंदी,
जो कि हमें अपनी आर्ट वर्क के बारे में बता रही हैं, हमें बता रही हैं कि किस तरह की इनकी इंस्पिरेशन है, मोहब्बत है अपने काम से। और इन्होंने ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि इंटरनेशनली भी अपनी चीज़ों को एग्जिबिट किया है और लोगों को एडिक्ट किया है कि वो इनके काम को पसंद करें। अच्छा महरीन, प्रोग्राम ज़ाहिर है अब तेज़ी से आगे की तरफ रवा दवा है, और हम थोड़ा सा देख लेते हैं यहाँ पर कुछ मैसेजेस भी हैं, और इसके अलावा लोगों ने क्या कुछ कहा हुआ है इस बारे में भी हम देख लेते हैं, क्योंकि पूरे प्रोग्राम में हमने लोगों को इनवाइट भी किया है और लोग जो हैं वो हमें जाहिर सी बात है कि पसंद भी कर रहे हैं, और इस चीज़ को ना सिर्फ पसंद कर रहे हैं बल्कि उन्हें अच्छा लग रहा है। तहसीन लोधी फ्रॉम चकवाल, ये हमारी बहुत अच्छी लिस्टर हैं। गुड आफ्टरनून टू ऑनरेबल गेस्ट एंड स्वीट अस्मा आपी, टुडे इज वेरी क्रिएटिव विजुअल आर्ट का आर्ट में क्या रोल है? ठीक है, इनका सवाल है। इसके अलावा विजुअलिटी एंड क्यूरियोसिटी में क्या डिफरेंस है? ग्राफिक डिजाइनिंग का विजुअल आर्ट और क्यूरेटर में क्या रोल है? ओके अच्छा, तीन सवाल हैं। जी, अच्छा ओके, पहला सवाल सॉरी क्या था कि पहला सवाल है इनका कि विजुअल आर्ट का आर्ट में क्या रोल है? विजुअल आर्ट का ये है कि आर्ट की जैसे बहुत सारी फॉर्म्स होती हैं, तो विजुअल आर्ट्स जो है आप देख सकते हैं, जो है सॉलिड फॉर्म में होता है। ठीक है, विजुअलिटी एंड क्यूरियोसिटी में क्या डिफरेंस है? आई थिंक दोनों क्यूरोसिटी की वजह से विजुअल क्रिएट होता है, तो जब तक आप क्यूरियस नहीं होंगे तो फिर आप चीज़ों को फिर खोजेंगे नहीं और समझ फिर कुछ नहीं। क्रिएट नहीं होगा, तो ये ठीक, कनेक्टेड है बहुत ज़्यादा। अच्छा, ग्राफिक डिजाइनिंग का विजुअल आर्ट और क्यूरेटर में क्या रोल है? ग्राफिक डिज़ाइनर का मेरे काम में तो ये रोल है कि मेरे जितने भी इनवाइट्स वगैरह हैं वो मेरे ग्राफिक डिज़ाइनर्स बनाते हैं। सो मार्केटिंग मटेरियल हर डिज़ाइन बेस्ड होता है ग्राफिक डिज़ाइनिंग, तो जो है हमारी जो मार्केटिंग होती है वो सब कुछ इनके ऊपर डिपेंड करता है, तो बहुत ज़्यादा अहम रोल है, हम अपनी बात लोगों तक पहुँचा सकते हैं। ठीक है, ये बात हो गई। अच्छा, इसके अलावा जीशान शानी, आई लव यू पाकिस्तान, चले बहुत शुक्रिया, थैंक यू। इसके अलावा जी मजीद आगे बढ़ते हैं, और नूर अली कहते हैं सलाम वालेकुम टू ऑल, हैव अ गुड डे, ग्रेट शो, थैंक यू नूर अली, बहुत शुक्रिया। आफ्ताब हुसैन साइम कहते हैं सलाम वालेकुम आपकी क्या हाल है, नाइस वॉइस एंड नाइस शो, सॉन्ग सिलेक्शन भी बहुत अच्छा है, बिहारी से हमारे साथ हैं, इनको प्रोग्राम बहुत अच्छा लग रहा है, चलें। इसहाक राणा हमारे साथ हैं, गुड आफ्टरनून जी, कलर कहार से हमारे साथ हैं, हमदुल्ला मलाखेल कोयटा से हमारे साथ हैं, शो उनको बहुत अच्छा लग रहा है, दानिश अली फतेह जंग से हमारे साथ हैं, लवली शो, हाय आरजी, हाउ आर यू, आई एम फाइन। अच्छा जी, फातिमा कहती हैं अस्सलामु अलैकुम सिस्टर, चलें जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, वालेकुम अस्सलाम। दुआ है कि अल्लाह पाक आप और महरीन के साथ मोहब्बत वाला मामला करे, सलाम टू ऑल, वालेकुम वालेकुम अस्सलाम, अस्सलाम। अल्लाह बहुत शुक्रिया आपकी दुआ का। अच्छा जी, नाइस शो, अम्दुल्ला कहते हैं, अरसलान महर कहते हैं नाइस शो, सलाम टू ऑल ऑफ यू, लव यू। अच्छा जी, चौधरी हमजा नाइस शो कहते हैं, इसके अलावा यासिर अजीम कहते हैं सलाम आपी नाइस शो, मेरा फेवरेट सॉन्ग, अच्छा जी चले बहुत शुक्रिया आपका। मुल्तान से यासिर हमारे साथ हैं, फातिमा कहती हैं सजेशन है अगर आर्ट गैलरी के साथ अगर फूड स्टॉल्स भी लगा दिए जाए तो ऑटोमेटिकली पीपल जो हैं होते हैं, वो लोग अच्छा होते हैं। हम लोग जी, सर्व करते हैं, इनफैक्ट स्टॉल्स नहीं होते, हम आए आप आए आर्ट वर्क देखें और हम आपको समोसे अरे खिलाएंगे वाह, क्या और बात चाय भी है, पिलाएंगे, अच्छा ये होता क्या है। बात है, क्या बात है। अच्छा जी, आमिर अरमान हमारे साथ हैं, बहुत शुक्रिया आपका, और क्या चंद आसमान के दोष पर, क्या बात है, हमने कहा है हमारा प्रोग्राम है छू लो आसमान। तो अच्छा जी, यहाँ पर इसके अलावा हम देख लेते हैं आप लोगों के सवालात यहाँ पर भी एसएमएस पे हैं। मोहम्मद वासिफ बलोच भावलपुर से कहते हैं आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है आसमा, बहुत बहुत शुक्रिया। गौहर का मैसेज है मुझे, अच्छा जी बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत आपके मैसेज से तारीफों से भरे हुए हैं। शफीक फ्रॉम मुल्तान से, और अजमल साजिद, अच्छा जी शुक्रिया। रईस उमर हयात वरिंद रहीम यार खान से हमारे साथ हैं, राजा अली बिंबर आज़ाद कश्मीर से हमारे साथ हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबके पसंद करने का, और कितनी कितनी जगहों से लोग पसंद कर रहे हैं। अच्छा, कोई मैसेज, कोई बात जो आप कहना चाहें, खुश रहें बस
और मेहनत करते रहे अगर अच्छा आगे बढ़ना है तो। आई थिंक हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हम कैसे ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं। ये तो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि वाकई खुश रहें, और खुशी बड़ी मुश्किल से मिलती है, और इसे संभाल के रखें, क्योंकि ज़िंदगी में खुशी है तो सब कुछ है, और इसके अलावा और कोई चीज़ इतनी ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है। मेरी आपसे मिलकर बड़ा अच्छा लगा मुझे, आपके लिए बहुत सारी दुआएं, बेस्ट ऑफ शुक्रिया लक, बहुत बहुत, शुक्रिया बहुत बहुत, बेस्ट विशेस हैं। थैंक यू, थैंक यू सो मुस्कुराते रहें, मच। आप भी खुश रहें। इसके साथ ही जी अपनी प्रेजेंटर अस्मा ताहिद को इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में नई मोहब्बतें, नई खुशियाँ, नई बातों के साथ आपके साथ मौजूद होंगे। बाय बाय बाय।